بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میں آپ سب کا استقبال اسلامی طرز سے کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین ہمارا سوال جواب کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے اور پچھلے ایپیسوڈ میں جس سوال پہ ہم نے بات کو روکی تھی وہ سوال یہ تھا کہ کوئی شخص ہے یا کوئی شوہر ہے جس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے جس میں اس کا پرائیویٹ پارٹ یا اس کی شرمگاہ ایسی ہو جائے جو اب اس کام کی نہ رہی جس سے جو ہے شادی کے بعد جو ضرورت ہوتی ہے تو اب ایسے معاملے میں وہ خاتون وہ عورت کیا کرے ٹھیک مطلب اس کی بیوی کیا کرے تو دیکھیے اس معاملے میں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ شادی کے جو مقاصد ہیں جو وجوہات ہیں جن بنیاد پہ ہوتی ہے جس وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے اس میں سے ایک ہے کہ شرمگاہ کی حفاظت ہو جس سے نظریں نیچی ہوتی ہے شرمگاہ کی حفاظت کے لیے ظاہر سی بات ہے وہ ہم بستری کرے جیما کرے سیکس کرے تو ہی ہوں گے دوسرا مقصد ہے کہ اولاد کی پیدائش ہو اب مسئلہ یہ ہے کہ اس شخص کے ساتھ جو عمل ہو گیا اس کے ایک خاتون کے جو شوہر کے ساتھ جو ایکسیڈنٹ ہوا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ ایکسیڈنٹ میں جو ہے اس کی شرمگاہ اب کام کی نہ رہی یا وہ کام وہ ڈیوٹیز نہیں پرفارم کر سکتا جو ایز اے ہسبینڈ ایک شوہر ہونے کے ناطے اسے کرنا چاہیے اب ویسے شخص کے ساتھ وہ عورت کیا کرے تو اس میں دو شکلیں ہو سکتی ہیں پہلی شکل تو یہ عورت اگر چاہے تو شوہر کے ساتھ رہے اگر اسے محبت ہے الفت ہے اور رہنا چاہتی ہے تو اس کے اوپر ہے لیکن اس بات کو وہ جان لے کہ اب اس سے اولاد پیدا نہیں ہوں گی اور اس کام کا نہیں رہا دوسری شکل یہ ہے کہ وہ چاہے تو طلاق لے سکتی ہے چونکہ شادی کا بنیادی مقصد ختم ہو رہا ہے ایک تو نہ ہی وہ جسمانی اطمینان دے سکتا ہے ٹھیک ہے مطلب شرمگاہ کی حفاظت بھی نہیں ہو پائیں گی چونکہ اب وہ سیکس نہیں کر سکتے دوسرا اولاد بھی پیدا نہیں ہوں گی اب اس سے ٹھیک ہے ظاہر سی بات ہے نکاح کا مقصد فوت ہو جا رہا ہے نکاح جن بنیادوں پر کیا جاتا ہے وہ ختم ہو جا رہی ہے تو اس عورت کو مکمل اختیار ہے کہ وہ چاہے تو اس شوہر سے ڈیورس لے لے طلاق لے لے یا جس کو ہم خلا کہتے خلا لے لے اور علیحدگی اختیار کر کے وہ چاہے تو دوسرا نکاح کر سکتی ہے لیکن اگر کوئی خاتون کہے نہیں مجھے اس شوہر سے محبت ہے اس سے اولاد بھی تو ماشاءاللہ ہو گئی ہے اب مجھے اولاد کی بھی ضرورت نہیں ہے میں گزار سکتی ہوں تو یہ اس کی چوائس ہوں گی ٹھیک ہے کہ وہ اس کے ساتھ رہنا چاہے تو رہے لیکن شرعی بنیادوں پہ اگر وہ الگ ہونا چاہے طلاق لینا چاہے ڈیورس لینا چاہے تو اس کو پورا اختیار ہے پورا حق ہے کہ وہ ڈیورس لے کے کسی اور سے وہ نکاح کر سکتی ہے اس لیے کہ یہ شرعی بنیاد ہے اور اس کا جو ایز اے ہسبینڈ جو ڈیوٹیز ہے اس کی کما کے لانے کے علاوہ اب ان ڈیوٹیز کو پرفارم نہیں کر سکتا لہٰذا وہ الگ ہو سکتی ہے طلاق لے سکتی ہے لیکن چاہے تو ساتھ بھی رہ سکتی ہے اس کے اوپر ڈیپینڈ ہے آئیے سوالات کا سلسلہ جاری ہے اور ایک سوال آیا ہے سوال دیکھیے اس طرح سے ہے جو کیا گیا ہے میں ایک شہر کا رہنے والا ہوں اور ابھی جو ہے میں بیرون ملک مطلب ہندوستان سے باہر وہ رہتے ہیں سوال کرنے کا مقصد یہ تھا میرا کہ میں نے ایک ایسا عمل کیا ہے جس میں میرے دوست نے اپنی بیوی کی رضامندی سے یہ مجھے کہا کہ تم میری بیوی کے ساتھ جو رہ سکتے ہو اور سیکس کر سکتے ہو ہم بستری کر سکتے ہو میں لاعلم تھا مجھے پتہ نہیں تھا اور میں نے یہ عمل کر لیا بعد میں مجھے کسی نے بتایا کہ یہ تو زنا ہے یہ عمل غلط ہے یہ عمل حرام ہے اب میں پچھتا رہا ہوں لیکن میرے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ وہ دوست مجھے ابھی بھی کال کرتا ہے اور مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میری بیوی کے ساتھ رہو اس معاملے میں کیا کروں میری توبہ اور اس کا کفارہ کیا ہوں گا تو دیکھیے کسی نے یہ سوال کیا ہے کہ لاعلمی میں اور میں سمجھتا ہوں اس مسئلے کو لاعلمی میں بولنا بھی نہیں چاہیے ہمیں چاہیے کہ حرام حلال کی ہم تمیز حاصل کریں خالی یہ بولنے سے کہ لاعلمی میں میں نے اپنی بیوی سے جو ہے دبر میں یا انال سیکس کر لیا لاعلمی میں میں نے حیض کی حالت میں کر لیا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے ہم کیوں نہیں جان لیتے حلال کیا اور حرام کیا ہے یا کسی چیز کو کرنے سے پہلے ہماری مثال تو ایسی ہوگی پہلے گڑھے میں گر جاتے ہیں اور پھر آواز دیتے بچاؤ پہلے راستہ دیکھ کے چلنا چاہیے گڑھے ہیں تو احتیاط کرنا چاہیے دور سے چلنا چاہیے کسی کو بتا دینا چاہیے میں ایسی جگہ جا رہا ہوں جو گڑھے گر سکتا ہوں ہم سب کچھ کر لیتے ہیں پھر شریعت کیا بولتی ہے پوچھتے ہیں لیکن بہرحال سوال ہے سوال یہ ہے کہ ان کے دوست نے اپنی بیوی کی مطلب دوست کی بیوی راضی تھی کہ ان سے جو ہے سیکس کرے دوست بھی راضی تھا دونوں نے مل کر کہا کہ بھائی اس شخص سے کہ بھائی ہم میرے سے سیکس کرو بیوی نے بھی کہا اور اس کے شوہر نے بھی کہا انہوں نے اس سے سیکس کر لیا اب پچھتاوا ہو رہا ہے دل میں کیا یہ عمل درست ہے یہ حرام تھا یہ زنا ہے یاد رکھیے اس کے لیے آپ کو اللہ سے سخت توبہ کرنی ہوں گی سمجھ رہے ہیں بات کو تو اسلامی شریعت میں زنا حرام ہے یاد رکھیے اسلام
सेक्स के ताल्लुक से पूरी गाइडलाइंस देता है और उसमें इल्लीगल सेक्स को जिना और हराम करार देता है, लिहाजा ये इल्लीगल सेक्स था, सेक्स आउट ऑफ वेडलॉक था। एक औरत जो किसी के निकाह में उसके साथ जो है ये अमल किया जा रहा है, ये बहुत सख्त जुर्म है याद रखिए, लिहाजा आपने गुनाह किया, इसका कोई कफ़ारा नहीं है। अल्लाह से अब तौबा कीजिए, माफ़ी मांगिए और खूब इस्तग़फ़ार कीजिए। उस खातून का काम भी है कि वो भी ये करे, उस शौहर का काम है जिसने आपको दावत दी थी कि वहाँ आकर ये काम करो, उसका भी काम है तौबा करे, इसलिए कि वो किस तरह का जिसको मैं कहूँगा नामर्द, बेशरम और बेवकूफ़ जिसको कहेंगे और फासिख और फाजिर इंसान है, जो अपनी बीवी की तरफ गैर मर्दों को बुलाता और दावत देता है, बहुत ही घटिया इंसान है वो, याद रखिए। लेकिन अब आप कह रहे हैं कि मुझे पता नहीं था, मेरे से गलती होगी, तो अब जाने दीजिए, जो हुआ तौबा कीजिए, अल्लाह से इस्तग़फ़ार कीजिए। अब सवाल का अगला हिस्सा, वो औरत आज भी आपको बुला रही है कि मेरे पास आओ, और वो दोस्त भी बोल रहा है जाओ, अब क़तअन से ताल्लुकात मत रखिए, वो दोस्त इंतहाई घटिया दोस्त है आपका, उससे दोस्ती फ़ौरन तोड़ दीजिए। वो औरत जो उसकी बीवी है वो बिल्कुल घटिया औरत है, इसलिए कि उन्हें पता है ये काम वो क्या कर रहे हैं, पता नहीं वो क्यों इस तरह का अमल कर रहे हैं, पता नहीं आपसे क्या वो फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं, पता नहीं हो सकता ये नामर्द हो या वो कुछ पैसों के लिए कर रहे हो। क़तअन उनके पास मत जाइए, दोस्ती छोड़ दीजिए, उनसे बात ख़त्म मत कीजिए, उस औरत का फ़ोन वगैरह आए सब चीज़ों को ख़त्म कर दीजिए, उससे मुकम्मल तौर से ताल्लुकात तोड़ दीजिए, वरना वो फिर आपको दावत देंगी और अल्लाह हिफाजत करे आपकी, फिर आप कहीं दलदल में ना फंस जाए। लिहाजा मैं आपसे ये कहूँगा, फ़ौरन रिश्ते को तोड़ दीजिए, दोस्ती ख़त्म कर दीजिए, जाना छोड़ दीजिए, अल्लाह से तौबा कीजिए। इससे कि आपने जो किया वो जिना था, वो दोनों भी जो है जिना में शामिल है, उनको भी तौबा करना चाहिए। लेकिन वो तो आज भी आपको दावत दे रहे हैं, तो आप फ़ोन करके उनको समझाते मत बैठिए, गलत है, उनको ये सब चीज़ों का इल्म होगा पहले से। बस अपने नफ्स को बचा लीजिए, दूर हट जाइए, वरना ये दलदल में अगर आप पढ़ते जाएंगे तो अल्लाह रहम करें, हो सकता है और भी गुनाह। लिहाजा वो अमल जिना था, अब उनसे बातचीत मत कीजिए, उनकी दावत को बिल्कुल भी आप कबूल मत कीजिए। आइए, सवाल का सिलसिला अभी भी जारी है, कुछ सवाल आता और हम लेते हैं। किसी ने एक सवाल किया है, सवाल यूँ है कि एक शख्स है, उनका निकाह हो चुका है, उनको एक लड़की है, मसला उनका यह है कि जिस रोज़ से उनका निकाह हुआ है वो हर रोज़ या हर बार जब भी अपनी बीवी से हम बिस्तरी करते हैं तो कुछ दवाएं खाते हैं, और उन्होंने एक लफ्ज़ भी लिखा वायग्रा खाते हैं, तभी वो सेक्स परफॉर्म कर पाते हैं। तो उनका सवाल ये है, क्या बीवी को बग़ैर बताए छुपकर दवा खाना और ये काम करना क्या जायज़ है? तो आइए इसको देखते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि जब आपका निकाह हुआ तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी कि आप शुरुआत से दवाएँ खाएँ? अगर कोई जिस्मानी आप में कमज़ोरी थी तो एक अलग बात है, लेकिन जब जिस्मानी कमज़ोरी नहीं है तो उसको नहीं खाना चाहिए। अब रहा मसला हकीकत में जिस्मानी अगर कमज़ोरी है तो आप जो दवा खा रहे हैं क्या दुरुस्त है? तो हाँ, जिस्मानी कमज़ोरी अगर आप में है जिसकी वजह से अगर आप कोई अद्वियात, दवा, मेडिसिन खाते हैं जिससे आपको सेक्सुअल जो है स्टिमुलस जनरेट होता है या ख्वाहिशात आपकी डेवलप होती है जिसकी वजह से आप सेक्स में, जिमा में उस दवा के खाने के बाद एक आम जैसी ज़िंदगी महसूस करते हैं, मतलब आप में कोई कमज़ोरी है, जब वो खाते हैं तब आम इंसान जैसे हो जाते हैं, तो मैं कहूँगा शरीयतन कोई मसला तो इसमें है नहीं कि आपको पूछ के खाना है या छुपा के खाना है। आप पूछ के खाए, छुपा के खाए, कोई मसला नहीं। लेकिन मसला ये कि आपको ज़रूरत है क्या उस दवा की, वरना पता चला ज़रूरत नहीं थी और आप खामोखा दवा ले रहे थे। लेकिन अगर आप दवा ले रहे हैं तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं। सिर्फ ये कहूँगा कि बहुत सारी दवाएं ऐसी होती जिसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हैं, ठीक है, जिसमें से एक दवा का नाम आपने लिया भी, तो मैं कहूँगा एहतियाती पहलू ये है कि ऐसी दवाओं का इस्तेमाल ना किया जाए और इसके बदले ऐसी दवाएं इस्तेमाल की जाए जिनके साइड इफ़ेक्ट्स कम हों, या ऐसी पैथीज़ को इस्तेमाल किया जाए जो नेचुरल हो और जिसके साइड इफ़ेक्ट्स कम हों और उसका फ़ायदा भी हो। चूँकि आप कह रहे हैं कि जब से शादी हुई आप हमेशा खा रहे हैं, हर बार जब जीमा हो रहा है खा रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप आगे भी खाते रहेंगे उस कमज़ोरी की वजह से। लेकिन अगर इतना ज़्यादा आप ये मेडिसिन को लेंगे तो मैं समझता हूँ नुकसानदेह होगा, तो आप कोशिश करें ऐसी दवाएं लें जो नेचुरल हो, और अगर आप में ये कमज़ोरी है तो आपको अपने बीवी को बताना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आप जो उसको इत्मीनान देना है वो चीज़ तो कर पा रहे हैं, तो आपके दवा लेने में छुपा कर इंशाअल्लाह कोई हर्ज नहीं, आप ऐसा काम कर सकते हैं और ऐसी दवा ले सकते हैं। सवाल का सिलसिला जारी रहेगा नाज़रीन। अगला सवाल इस तरह से है कि किसी ने सवाल किया है, और सवाल यूँ है, क्या हम 6 महीने मतलब 6 महीने के बच्चे के सामने जिमा कर सकते हैं? मेरा मतलब ये है कि जब कोई मियाँ बीवी हमबिस्तरी करते हैं तो छोटे बच्चे उठ जाते हैं और उनको अकेला छोड़ना भी दुरुस्त नहीं है,
तो मियाँ बीवी इस मामले में क्या करें? तो आइए इस सवाल को हम देखते हैं। तो सवाल ये है कि छोटे बच्चे नींद में से उठ जाते हैं और मियाँ बीवी अगर हम बिस्तरी की हालत में हो वो देखने लग जाते हैं, अलग कमरे में डालना पॉसिबल नहीं है और हर बार इस अमल को छोड़कर भी उनको देखना पॉसिबल नहीं है, तो क्या उनके सामने कर सकते हैं? तो याद रखिए, छोटे बच्चों के ताल्लुक से जो मैंने एक फतवा आपके सामने रखा था, सऊदी दायमी जो कमेटी है फतवा की और शेख सालिह अल-उसैमीन रहमतुल्लाह का फतवा है, अगर छोटे नासमझ बच्चे, और जाहिर सी बात है 6 महीने का तो बहुत छोटा बहुत नासमझ होता है, तो छोटे नासमझ बच्चे अगर माँ बाप के इस अमल के दौरान उठ भी जाए, मतलब मियाँ बीवी के, तो आपको उस अमल के से रोकने की ज़रूरत नहीं। हाँ, अगर उनको टेक केयर करना है, दूध वगैरह पिलाना है, तो वो एक आपका मसला है, उठकर वो सब काम कर सकते हैं। लेकिन एज सच अगर वो उठकर खामोश पड़ा अपने झूले में या बिस्तर पे और अगर आप उसके सामने ये अमल करें तो इंशाल्लाह, चूँकि वो बहुत छोटा है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और ऐसे फतावे मौजूद है कि बहुत छोटे बच्चे जो कमसिन होते हैं, जो समझ नहीं रखते, उनके सामने करने में हर्ज नहीं है। शर्म और हया का तकाजा है कि इंसान ढाके। अब एक सवाल और पैदा होता है, कितने साल के बच्चों तक हम ये अमल कर सकते हैं? तो इस मामले में जो शेख सालिह अल-उसैमीन रहमतुल्लाह का फतवा है वो ये है, वो बच्चा जिसको समझ आ जाए मियाँ बीवी की, या जो हरकत को देख के समझ ले कुछ तो भी अजीब हो रहा है, नया हो रहा है, मतलब मैं कहूँगा अब इसके लिए एज डिफाइन करना तो मुमकिन नहीं है, तो लिहाजा मेरा ये बोलना है बहुत छोटे बच्चे, चूँकि आपके सवाल में 6 महीने का लफ्ज़ है ख़ास, तो 6 महीने में तो इंशाल्लाह कोई मसला नहीं, उतने छोटे बच्चे को समझ नहीं होती है। लेकिन अगर बच्चा बोलता है, चीज़ों को कैच करता है और फिर इमिट करता है, मतलब इमिटेट उस जैसा करता है, तो मैं कहूँगा फिर तो मत कीजिए, जो कि अगर बच्चा मैं समझता हूँ साल से एक्सीड हो रहा है, एक आध साल का हो जाता है, तो वो देख सकता है समझ सकता है, तो अवॉइड कीजिए। लेकिन जो आपने सवाल किया बहुत छोटे अगर बच्चे हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं, उनके सामने आप जिमा कर सकते हैं इंशाल्लाह अज़ीज़, उसमें कोई मसला नहीं। इसी तरह से एक और सवाल आया है, सवाल इस तरह से है कि अगर मियाँ बीवी हम बिस्तरी कर रहे हों और कमरे में कुरान या तोगरे लगे हुए, मतलब दीनी किताबें, कुरान या तोगरे जिसपे कुरानी आयतें होती लगे हुए, तो क्या उनको छुपाना पड़ेगा हम बिस्तरी से पहले, या वो खुले हुए तो चलेगा? इंशाल्लाह जी अभी एक ब्रेक का टाइम है और ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हम इस सवाल का जवाब भी देखेंगे, और भी कुछ सवाल बाकी है इंशाल्लाह जी जो है ब्रेक के बाद हम देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, हम ब्रेक के बाद फिर एक बार हाजिर हैं और सवाल और जवाब का सिलसिला जारी है। जो सवाल हमने ब्रेक से पहले देखा था वो ये था कि एक इंसान अगर किसी कमरे में हम बिस्तरी करता है और वहाँ कुरान तोगरे आयतें लगी हैं, तो क्या उसको ढकना होगा या फिर वो हम बिस्तरी उस कमरे में ना करें? तो देखिए, कुरान अगर किसी कमरे में रखा है या तोगरे लगे हैं, वो एक अलग चीज़ है, उसका अपना एक अलग एहतराम है। ज़ाहिर सी बात है आपने उसको ऊपर रखा है, उससे आपकी हम बिस्तरी या जिमा का कोई ताल्लुक नहीं है अंदर की, ठीक है, क्योंकि वो चीज़ें ऊपर रखी है, बाजू रखी है। वैसे कुरानी आयतें तोगरों की शक्ल में सजाने के लिए वैसे रखना भी नहीं चाहिए, कुरान पढ़ने के लिए, समझने के लिए, अमल करने के लिए आया है, तो बहरहाल वो दुरुस्त नहीं। लेकिन अगर है भी लगे हुए या कुरान किसी कमरे में रखा हुआ भी है, तो उससे आपकी जिमा और हम बिस्तरी का कोई ताल्लुक नहीं है। इंसान वहाँ जिमा हम बिस्तरी कर सकता है, कुरान के किसी कमरे में होने से इसका कोई ताल्लुक नहीं, इसलिए कि बहुत सी मरतबा ऐसा होता है एक ही घर में इंसान रहता है तो वो क्या करेगा, तो इसका उससे इंशाल्लाह इस कोई ताल्लुक नहीं है। और अगर इंसान उस कमरे में कोई अमल करता है तो हम बिस्तरी करता है, तो कोई वो गुनाह नहीं कर रहा याद रखिए, या कोई गलत काम नहीं कर रहा, तो लिहाजा ऐसा किया जा सकता है। आइए चंद और सवाल आते हैं और एक सवाल लेते हैं। सवाल इस तरह से है कि हम बिस्तरी करने की जो दुआ है उसे दिल में पढ़ें या ज़ोर से पढ़ें, ठीक है, और क्या उसका मामला हो? तो याद रखिए, अगर कोई शख्स हम बिस्तरी करने का इरादा करे तो उसकी दुआ है, वो दुआ वो जैसा कि दूसरा जिक्र होते हैं, ज़ोर से पढ़े या हल्लू पढ़े, दोनों में कोई मसला नहीं। हल्लू से मुराद ऐसा पढ़े कि होठ हले और अपने आप को जो आवाज़ सुनी आती है ना जब इंसान कोई चीज़ पढ़ता है, या फिर ज़ोर से पढ़ना चाहे तो पढ़े ताकि बीवी भी पढ़ ले। अगर ज़ोर से पढ़ेगा तो बीवी भी दोहरा लेंगी, वो भी मसला नहीं।
लेकिन ऐसा पढ़े कि होठ हले, कम से कम जो जिक्र करते हैं ना, होठ जिसमें हलते हैं वैसा पढ़े। दिल में पढ़ने का मैं नहीं कहूँ, इसलिए जरूरत ही नहीं दिल में पढ़ने की। हाँ, ये अलग बात है कि वो हमबिस्तरी के बाद दूसरी बार हमबिस्तरी कर रहा है तब भी वो पढ़ सकता है, इसलिए कि हिफाजत की दुआ है और हिफाजत की दुआएं हर हाल में की जा सकती है। तो लिहाजा वो ऐसा पढ़े कि होठ उसके हले और ख़ुद को सुने आता है, जो बोलते हैं ना ऐसा पढ़ना कि खुद को सुने वैसा पढ़े, और चाहे तो वो ज़ोर से बहरहाल इसमें पढ़ सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन असल चीज़ें पढ़ना चाहिए। आगे आगे बढ़ते हैं और कुछ सवाल लेते हैं। सवाल इस तरह से एक शख्स का कि मेरी शादी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी हो गई है और मेरी बीवी से मैं जब हमबिस्तरी करता हूँ तो हमबिस्तरी के बाद बिना वज़ू किए क्या मैं सो सकता हूँ, या ये ज़रूरी है, और अगर ऐसा मैं करूँ तो क्या कोई हराम काम कर रहा हूँ बग़ैर वज़ू के सोने से, और इसके मेडिकली कुछ साइड इफ़ेक्ट्स है क्या। तो दो बातें हैं कि एक इंसान ने बीवी से जिमा की, हमबिस्तरी की, सोना चाह रहा है लेकिन वज़ू भी नहीं करना चाह रहा है, गुस्ल भी नहीं लेना चाह रहा है। साहिल पूछ रहे हैं कि इसमें शरई कोई हरामकारी हो रही, गलत हो रहा है, और मेडिकली क्या है। तो देखिए मैं आपको बताऊं, होना ये चाहिए कि वज़ू करके कम से कम सोए। मुस्तहब तो गुस्ल है, लेकिन अब गुस्ल की अगर प्रोविजन सहूलत नहीं है तो सोए तो क्या करें, वज़ू कर कर सोए। वज़ू करने का जो तरीक़ा आप सब के ताल्लुक से आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिमा के बाद गुस्ल खाने जाकर पहले शर्मगाह को धोते और उसके बाद पूरा वज़ू करते जैसे नमाज का वज़ू, और फिर सोते या खाना खाते। तो हमें भी चाहिए काम करें, लेकिन अगर आप बग़ैर वज़ू के सोएंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल ना ले सके तो वज़ू करके सोते, तो एक सुन्नत आप छोड़ दें। दूसरा, मेडिकल इसके बहुत सारे नुकसान ये है कि जब आप बीवी से हमबिस्तरी करते हैं, आपकी शर्मगाह उसकी शर्मगाह में जाकर आती है तो बहुत सारे मादे उसको लग जाते हैं आपकी शर्मगाह को, अगर उससे धोया ना जाए तो चांसेस है कि उससे बीमारियां हों, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो आपको, चांसेस है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि 100% ऐसा होता है, लेकिन चांसेस है। तो मेडिकली ज़्यादा अच्छा ये है कि मर्द और औरत जिमा के बाद अपनी शर्मगाह को धो ले, औरत भी और मर्द भी, और वज़ू कर ले और फिर सो जाए। ये तहारत के लिए भी अच्छा है, पाकिजगी के लिए भी अच्छा है, सुन्नत भी है और फ़ायदेमंद भी है। इसी तरह तिब्बी एतबार से ये भी कुछ लोग लिखते हैं कि पेशाब कर ले अगर हम इस तरह की बात हो सके तो, उससे क्या होता है जो मनी जो है यूरिनरी जो है यूरिन ट्रैक्ट में जो होता है, क्योंकि मर्द का मामला औरत से मुख्तलिफ है। औरत के जिस जो है शर्मगाह में दो सुराख होते हैं, एक से पेशाब और एक से जो है औलाद पैदा होती है। मर्द का लेकिन अल्लाह ने ऐसा बनाया है कि एक ही शर्मगाह के अंदर दोनों काम होते हैं, मतलब एक ही लाइन के अंदर मनी भी निकलता है और पेशाब भी उससे आता है। बेटर है इंसान पेशाब कर ले, उससे होता ही है कि पेशाब निकलने से मनी पूरा साफ हो जाता है, अंदर से निकल जाता है, और ये फ़ायदेमंद है। बहरहाल मेडिकली भी इसके नुकसान है अगर आप बग़ैर वज़ू करके सोते हैं, मतलब शर्मगाह को धोकर वज़ू करने के, और सुन्नत की मुखालफत भी होंगी। तो कोशिश आप करें वज़ू का, लेकिन अगर इसकी ताकत नहीं है, मौसम बहुत ठंडा है, पानी अवेलेबल नहीं है, तो फिर आप मैं कहूँगा तैमुम भी कर सकते हैं, चूँकि एक हदीस में ये बात भी मिलती है कि तैमुम भी किया जा सकता है सोने से पहले। अब तैमुम की भी ताकत नहीं, बिल्कुल मुमकिन नहीं है, तो आप अगर सोते हैं तो क्या आप कोई हराम काम करें, जैसे आपने सवाल किया, नहीं, हराम काम के ताल्लुक से तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ऐसी कोई वाज़े दलील नहीं है कि कोई हमबिस्तरी के बाद बग़ैर गुस्ल लेके, बग़ैर वज़ू करे के, बग़ैर तैमुम के सोए तो वो हराम काम करता, नहीं, ऐसी कोई दलील नहीं है। लिहाजा बेहतर है कि आप गुस्ल कर लें या वज़ू कर लें या तैमुम कर लें, लेकिन अगर मुमकिन नहीं है इंशाल्लाह इसके अंदर कोई मसला नहीं है। अगर आप मजबूर हैं आप फिर जो है वैसे ही सो जाए, लेकिन आपने जो सवाल किया कि कोई हराम काम कर रहे तो नहीं, इसमें कोई हराम काम तो आप नहीं कर रहे हैं, लेकिन करना ही चाहिए कि वज़ू भी कर ले, और ये ज़्यादा बेहतर है मेडिकली भी और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये ज़्यादा अच्छा है। सवालात का सिलसिला जारी है, और एक सवाल इस तरह से आया है कि किसी ने सवाल किया है कि मेरा सवाल ये है कि शौहर और बीवी जो है हमबिस्तरी तो ना करें, लेकिन एक दूसरे से मिले और एक दूसरे से नज़दीकी इख्तियार करें, जिस्म को हाथ लगाए, जिसके वजह से कुछ मादे शर्मगाह से बाहर निकलते हैं, तो क्या उसके वजह से गुस्ल टूट जाता है? क्या सिर्फ पानी डालने से हम पाक हो जाएंगे? और अगर वो चीज़ बेडशीट पे लग जाती है तो क्या वो बेडशीट नापाक हो जाएंगी? तो किसी ने तहारत से मुतालिक सवाल किया, तो याद रखिए अगर मियाँ और बीवी साथ रहते हैं और एक दूसरे को हाथ लगाते हैं, जिस्म को चूमते हैं, जिससे कुछ मादे दोनों के जिस्म से निकलते हैं, तो इसका हुक्म ये है कि इसे धो लेना काफ़ी है, इससे सिर्फ वज़ू टूटता है, गुस्ल का कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा अगर आप धो लें और जहाँ वो मादे कपड़े को लगे, जैसे अंडरवेयर को लगे या पैंट पतलून को लगे या शलवार खमीस को लगे, उतना हिस्सा धो लें, उतना हिस्सा धोने के बाद उनके लिए इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं है।
इसका ताल्लुक गुस्ल से बिल्कुल नहीं है, इसका ताल्लुक सिर्फ वजू से ही, याद रखिए। लिहाजा अगर ऐसा हो जाए तो उनको गुस्ल करने की ज़रूरत नहीं है। अब सवाल ये, क्या बेडशीट ख़राब हो जाए, बेडशीट को लगे, तो बेडशीट का वही हुक्म है, बेडशीट को आप धो लीजिए, उस बेडशीट पे नमाज पढ़ने में इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं, आप नमाज पढ़ सकते हैं, इसलिए कि मुकम्मल धोना ज़रूरी नहीं। धोने से मुराद बेडशीट को गीला किया, पानी निचोड़ लिया, काफ़ी है उतना हिस्सा, पूरी बेडशीट को धोना ज़रूरी नहीं, उतना हिस्से को भी धो दें, बेडशीट पाक है, आप उसमें नमाज भी पढ़ सकते हैं, सो सकते हैं, बाकी तमाम काम जो वो कर रहे हैं कर सकते हैं, इसमें इंशाल्लाह अजीज कोई हर्ज नहीं। आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ और सवाल आए हैं। एक सवाल इस तरह से, मेरा सवाल आपसे ये है कि अगर कोई शख्स अपनी बीवी से हमबिस्तरी करे रोज़ा रमज़ान के रोज़े में, तो उसको क्या करना चाहिए, कफ़ारा उसका क्या होगा? तो अगर अब कोई शख्स अपनी बीवी से रमज़ान के रोज़े की हालत में हमबिस्तरी करे, तो याद रखिए उसके लिए कफ़ारा ये है। पहला वाक़िया आपको पूरा सुना देता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया कि अल्लाह के रसूल में हलाक हो गया, बर्बाद हो गया, मैं जो है लुट गया, मतलब इस तरह से, मतलब आमाल के अतबार से वो कहने लगे। आपने फरमाया कि क्या हुआ तेरे साथ, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी बीवी से रमज़ान के रोज़े की हालत में हम बिस्तरी कर ली। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा कहा, तो फिर तू 60 दिनों तक मुसलसल रोज़े रख, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे से मुमकिन नहीं है कि 60 डेज तक मैं कंटिन्यूस रोज़े रखूँ। तो कहा फिर 60 मिस्किन को खाना खिला, तो कहा मेरी ताकत नहीं है कि मैं 60 मिस्किनों को खाना खिलाऊँ। तो कहा फिर तू जो है जो सदक़ा हो सकता है करे। तो कहा मेरे पास सदक़े के लिए कुछ भी नहीं है, मैं क्या करूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान किया और कहा, सहाबा में से क्या कोई है जो अपने भाई के सदक़े के लिए कुछ देगा? एक सहाबी ने कहा, अल्लाह के रसूल कुछ खजूरें आप दे दें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूरें उस सहाबी को दी। कहा इन खजूरों को ले जाकर तेरे बस्ती में जो सबसे गरीब लोग हैं उनमें सदक़ा कर दे। उसने कहा, अल्लाह के रसूल मेरी बस्ती में ही सबसे गरीब हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जा तू ही वो खजूरों को खा ले। तो देखिए इस्लाम कितना आसान दीन है कि एक सहाबी ने गलती की और फ़ायदा भी उनको ही हो गया। लेकिन इससे जो मसला पता चला वो ये है, रोज़े की हालत में हमबिस्तरी करने से रोज़ा टूट जाता है, उसका कफ़ारा लाजिम है। रोज़े की हालत में हमबिस्तरी करने से रोज़ा टूट जाता है, इसका कफ़ारा लाजिम है। कफ़ारा यूँ है, एक ग़ुलाम आज़ाद करे, एक हदीस में अल्फाज ये भी है, 60 दिन के मुसलसल रोज़े रखे, 60 मिस्किनों खाना खिलाए। उलमा लिखते हैं वो जितना हो सके उतना सदक़ा दे, उस सहाबी के लिए ख़ास था, बाकी लोगों को या तो ग़ुलाम आज़ाद करना, अब तो ग़ुलाम है नहीं, 60 दिन मिस्किनों खाना खिलाना, या फिर 60 दिन के रोज़े रखना, या फिर 60 मिस्किनों खाना खिलाना, ये ज़रूरी है। तो लिहाजा हम सबसे पहले, रमज़ान इबादत का महीना है और रोज़े में तो ख़ास तौर से ना करें, रात में रमज़ानों की रात में इजाज़त है, थोड़ा अगर इंतज़ार कर ले, बाद मगरिब जो है रात शुरू हो जाती है, फजर से पहले तक पूरा वक्त है, आपको कर सकते हैं। लिहाजा रमज़ान के रोज़े को हम ज़ाया ना करें इस तरह से करके, तो रोज़ा भी ज़ाया हुआ और ख़ज़ा भी रखना होगा और कफ़ारा भी इसको इन जो है मियाँ बीवी को अदा करना होगा। इसी तरह एक और सवाल आया है, सवाल इस तरह से कि मैं 25 साल का एक नौजवान हूँ और मेरी जो है बहुत सारी जिनसी ख्वाहिशात हैं, लेकिन मेरे वालदैन ये कहते हैं कि जब 28 साल के होंगे तो तुम्हारी शादी होंगी। अब मैं अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ और मैं क्या करूँ, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। मैं बहुत सारी चीज़ें कर चुका हूँ, वालदैन को मैंने मनाया और उन्होंने लिखा, आई ट्राइड एंड सर्च अ लॉट एंड फाइनली मेड अ डिसीजन, मैंने बहुत कुछ सर्च किया ढूँढा, लेकिन बाद में मैंने एक ऐसा नतीजा लिया, और बहुत ही ख़तरनाक जगह वो जा रहे हैं, और उन्होंने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की और मैंने एक ऐसा डिसीजन फिर सोच लिया कि डिसीजन टू किल माय सेक्सुअल फीलिंग्स बाय अंडरगोइंग कास्ट्रेशन एंड लिव लाइफ एज अ बैचलर फॉर होल ऑफ माय लाइफ, प्लीज़ सजेस्ट मी। सवाल देखिए क्या है, नौजवान कह रहा है मैं 25 साल का हूँ, 28 साल तक वालदैन बोलते शादी नहीं करूँगे, मुझसे बर्दाश्त के बाहर है जिनसी ख्वाहिशात को कंट्रोल करना, मैंने हर मसले का हल निकालने की कोशिश की, कोई मसला नज़र नहीं आ रहा है, अब मैंने सोच लिया है कि मैं अपने आप को ख़त्म ही कर देता हूँ, इस माने में कि मैं अपने कास्ट्रेशन कहते हैं जो टेस्टीज जिसको हम कहते हैं, जिसको कहेंगे फौते जिसको आम जबान में कहते हैं, ठीक है, वो निकाल लेता हूँ, जिसकी वजह से ना ख्वाहिशात पनपेंगी ना मैं को आगे करूँगा। तो इंशाल्लाह अज़ीज़ इस सवाल को इंशाल्लाह हम अगले एपिसोड में देखेंगे, क्योंकि वक्त अभी ख़त्म हो गया है। अगले एपिसोड में इस सवाल का क्या जवाब होगा उस नौजवान के, वो भी देखेंगे, और आगे और सवाल बाकी है उसको आपके सामने रखने की मैं कोशिश करूँगा। तब तक के लिए जो है आपसे अलविदा होते हैं, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
अस्सलामु अलैकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल हासिल करने के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोज़ाना हमारे नए वीडियोस पाने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडीज़ को सर्च करें। जज़ाकअल्लाह।